अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक एक नई वीडियो के साथ। तो मैं आज आप दोस्तों के साथ एक नई वीडियो शेयर करने जा रहा हूं। जिन दोस्तों के मुर्गियां हों या कबूतर हों या और भी कुछ परिंदे घर पर रखे हुए हों, तो उनकी गर्मी की वजह से मैदा ख़राब रहता है। मैदा ख़राब होने की वजह से, कमज़ोरी की वजह से उनकी आंखें ख़राब हो जाती हैं। जैसा कि इस टाइम पाकिस्तान के अंदर यह बीमारी बहुत अरूज पर है। परिंदों की आंखें बंद हो जाना, यानी वर्म आ जाती है, आंखें खुलती नहीं हैं। और बीमारी एक दूसरी भी है जिसके वो मुर्गियां अपने पाँव के ऊपर चल नहीं सकती, बैठ जाती हैं। उनके पाँव काम करना छोड़ देते हैं, टांगें काम करना छोड़ देती हैं। ये सब अमराज के लिए मेरे पास एक बहुत ही बेहतरीन नुस्खा है। कल वाला जो नुस्खा मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था वो भी मैंने डिस्क्रिप्शन में लगा दिया है, आप लोग वहां से लिंक देख सकते हैं। वो भी माशाल्लाह बहुत ही बेहतरीन एक फार्मूला था, गर्मी का तोड़ था। उसके ऊपर आप वीडियो बनाएं, आप वो अपने परिंदों को इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो ये नुस्खा भी बहुत ही आसान है। ये तकरीबन ये दवाई अपने घर पर मौजूद रहेगी। तो मैं आप दोस्तों को दिखाता हूँ और आप दोस्तों के साथ सामने बनाकर भी देखते हैं किस तरीके से। ये सिरप जो हैं, 3 हमारे पास सिरप है, इनको हमने मिक्स करना है। तो हमारे पास जितने परिंदे हैं उनके हिसाब से एक एक चम्मच या एक एक ढक्कन इनका हम इन पानी में मिक्स करेंगे। ये पानी हमने लेना है 1 लीटर या 1.5 लीटर आप ले सकते हैं। सबसे पहले तो अपने पानी को आप लोगों ने बॉयल कर लेना है। जब पानी बॉयल होकर ठंडा हो जाएगा उस टाइम हमने ये तीनों सिरप इसके अंदर डालकर पानी को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। जब हम अपने पानी को इस तरीके से अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे तीनों सिरप डालकर, तो उसी टाइम आप अपने परिंदों को बाहर निकालें और ये सिरप, ये पानी अपने परिंदों को पिला दें। बोरोफिन है, इसमें मक्सल है और फ्लैजल है, ये 3 सिरप है हमारे पास। तो इनका रिज़ल्ट भी माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त है। आप लोग ये 3 जो है सिरप हैं इनको इस्तेमाल करके देखें। चाहे आपके पास कबूतर हों या मुर्गियां हों या और कोई परिंदे हों जो जिनकी फार्मिंग आप लोगों ने की हुई हो, तो ये दवाई, ये सिरप बहुत ही फ़ायदेमंद है। आप अपने परिंदों को पिला सकते हैं। जैसा कि हमने मिक्स किया, मिक्स करने के बाद ये देखें अपने केज को डोर खोल रहे हैं। सारे परिंदे हमारे यहाँ से जो हैं वो बाहर आएंगे। और बाहर वाले के जो है ना, जिनके अंदर डक्स हैं और चकोर हैं और टर्की भी हैं और कुछ कबूतर हमारे बाहर हैं, तो वो भी इसी टाइम हम उनके भी डोर खोल देंगे। वो सारे परिंदे यहीं पर आकर यही पानी पिएंगे ताकि उनमें जरासीम, कोई भी बैक्टीरिया जो बना होता है गर्मी की वजह से या किसी और अमराज जो हैं, तो वो सब ही इसी पानी की वजह से ही ख़त्म हो जाएंगी। तो माशाल्लाह वीडियो को यहीं पर ही एंड करते हैं। इंशाल्लाह फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा और हमें अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर किया करें ताकि इस तरीके से अपने घरों में छोटा सेटअप बनाएं और इसके ऊपर बहुत सारा फ़ायदा हासिल करें। नए लोगों से गुजारिश है, आप लोग थोड़े लेवल से स्टार्ट करें ताकि इनकी जो बीमारियां हैं, जो इनके रहन सहन के तरीके हैं, उनकी समझ आ जाए। उसके बाद आप बड़े लेवल पर स्टार्ट कर सकते हैं इस काम को। सबसे पहले आप लोगों ने छोटे से स्टार्ट करना है, 2-4 मुर्गियों से, 20-25 से। उसके बाद जाकर आप और जितना एक्सपीरियंस होता जाएगा उसी तरीके से आप भी अपने कारोबार को बढ़ाते जाएंगे। तो वीडियो को यहीं पर ही एंड करते हैं। इंशाल्लाह फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा और हमें अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। जैसा कि मैंने कहा था, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दिया करें, तो वीडियो को ज़रूर शेयर किया करें।